बिल्ली और कुत्ता दुनिया में सबसे ज्यादा पाए जाने वाले पालतू जानवर हैं। पक्षियों की बात की जाए तो तोता सबसे ज्यादा पाला जाने वाला पक्षी है। एक गेंडे की लंबाई 6 फुट से 11 फुट तक हो सकती है। मगरमच्छ पानी में 25 मील प्रति घंटे की रफ्तार से तैर सकते हैं। मेंढक पानी में रहते हैं लेकिन समुद्र में नहीं रह सकते हैं। जेब्रा अपने कानों को किसी भी दिशा में घुमा सकता है। बकरी एक जगह खड़े रहकर 340 डिग्री तक देख सकती है। एनाकोंडा सांप पानी के अंदर 10 मिनट तक अपनी सांस रोक सकता है। शेर जंगल में 12 से 17 साल तक जीवित रहते हैं और पालतू या कैद करके रखे जाए तो 25 साल तक जिंदा रह सकते हैं। जेली फिश के नाम में फिश शब्द है लेकिन यह मछली नहीं है।